NABARD grade exam is around the corner, and I'm pretty sure that all of you have started your preparation already. But one pain point for many aspirants is that how do we manage the time during the exam? Because aapko pata hai, phase 1 mein there is no sectional timing. You are given a composite 2 hours time, aur usi mein aapko time manage karna hai apna. Aur as you know, phase 1 mein there are in total 8 subjects, jisme se 5 jo hai, they are qualifying in nature, and the remaining 3 are merit based. Iska matlab kya hai? 5 subjects wo hai jinka score aapke total score mein count nahi hota hai, aur jo 3 aapke merit based subjects hain unhi ka score count hota hai. So in these 5 subjects you only need to clear the sectional cutoff. Okay, now in these 5 subjects, what are these 5 subjects? These are English, computer, decision making, quant and reasoning. और इन पांचों में क्वांट एंड रीजनिंग जो है दे आर मोर टाइम कंज्यूमिंग, इनमें टाइम ज्यादा लगता है सॉल्व करने में. सो हमको बहुत ही स्मार्टली अपनी प्रिपरेशन करनी है सो दैट हम अपनी क्वांट एंड रीजनिंग में स्पीड को बढ़ा पाए, बिकॉज हमको सारे ही सेक्शंस, हमको ये 8 के 8 सेक्शंस अटेम्प्ट करने हैं. एंड मोर इंपॉर्टेंटली ये जो 3 सेक्शंस हैं जिनके आपके मार्क्स काउंट हो रहे हैं, इनके तो आपको सारे ही क्वेश्चंस अटेम्प्ट करने हैं, मतलब जितने भी आपको आते हैं, यू शुड अटेम्प्ट ऑल दोस क्वेश्चंस which you know, the answers of which you know. But in these 5 sections, you have to attempt the paper in such a manner कि आप सभी के थोड़े थोड़े questions कर लो. Okay, it should not be the case कि आपका कोई section बिल्कुल ही रह जाए. तो आप 50-50% तो इन सबके questions attempt कर ही लो, that should be your target. और quant and reasoning की मैं अगर बात करूं, so there are 20 questions of quant and 20 questions of reasoning. So it's very important that we understand the pattern of questions of quant and reasoning. We also should understand the level of difficulty. So aaj ki is video mein main level of difficulty hi discuss karne wala hu regarding quant and reasoning. So welcome guys to our channel anujindal.in. my name is Chetan Bansal and I have given various competitive examinations like CAT, SSC, CGL, bank PO, etc. and I have a work ex of 1.5 years with CAG as an assistant audit officer. So what I am going to do is I am going to compare the previous year questions of NABARD grade A exam with other examinations, because ye jo NABARD ka exam hai aapko pata hai the questions of past years of NABARD are not easily available. Okay, aapko hamari website pe to mil jayenge but waise bahut easily available nahi hote hain. So to understand the level of difficulty, I am going to compare it with those examinations jinke questions market mein easily available hain. So I'll start with RBI grade B. तो जैसे कि आप देख सकते हो मैंने क्वेश्चन लिया है, दिस क्वेश्चन द लेफ्ट हैंड साइड इज फ्रॉम NABARD, द राइट हैंड साइड इज फ्रॉम RBI grade B. ये दोनों ही जो क्वेश्चन है ये क्वेश्चन है आपके क्वाड्रेटिक इक्वेशन से, या बेसिकली आप बोल सकते हैं इक्वेशन वाले चैप्टर से क्वेश्चन है आपके. तो NABARD grade A का अगर आप क्वेश्चन देखोगे तो कंपेयर आप साफ साफ कंपेयर कर सकते हो कि दिस इज an easier question. The NABARD question is an easier question, जहां पे आपको दो equations given है और उनके जो roots निकलेंगे आपको उनको compare करना है, कुछ इसमें additional condition, कोई additional clause, कुछ भी नहीं है. But if you look at the RBI grade B level, उसमें equations भी given है, कुछ conditions भी given है, and further you are given two quantities. तो इसमें क्या है, question को काफी lengthy बना दिया गया है और question difficult भी है. तो this क्वेश्चन ऑफ दिस इज अ क्वेश्चन ऑफ क्वांट जो मैंने कंपेयर किया है दोनों एग्जामिनेशन में, एंड क्लियरली NABARD ग्रेड ए लेवल इज मच लोअर देन RBI ग्रेड बी लेवल. NABARD का जो लेवल है वो RBI से काफी कम है. ओके, ये अगर मैं क्वांट की बात करूं, एंड सिमिलरली अगर मैं रीजनिंग की भी बात करूं तो रीजनिंग में भी NABARD का लेवल काफी कम है एज कंपेयर टू RBI ग्रेड बी. जैसे कि मैंने यहाँ पे क्वेश्चन लिया है फ्रॉम द टॉपिक ऑफ सिलॉजिज्म. ओके, सिलॉजिज्म एक काफी फेवरेट टॉपिक होता है एग्जामिनर्स का, और सभी ऑलमोस्ट सभी एग्जाम्स में सिलॉजिज्म का क्वेश्चन आता ही है. यहाँ पे आप देख सकते हो NABARD ग्रेड ए में जो क्वेश्चन पूछा गया था, और जनरली इस टाइप के क्वेश्चन ही होते हैं NABARD में, तो काफी स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है. 3 स्टेटमेंट्स हैं, 3 कंक्लूजन है और आपको बताना है. ऑल्दो मैं ये जरूर कहूंगा कि NABARD में भी वो पॉसिबिलिटी का केस भी पूछ रहे हैं, दे आर यूजिंग द स्टेटमेंट्स लाइक ओनली अ फ्यू ओनली, तो स्पेशल केसेस पूछ रहे हैं. तो ऐसा भी नहीं है कि बहुत इजी क्वेश्चन पूछ रहे हैं NABARD में, बट स्टिल डूएबल क्वेश्चन, बहुत टाइम कंज्यूमिंग नहीं है अगर आपको कॉन्सेप्ट आता है. तो ये जरूर है कि NABARD ग्रेड ए का एग्जाम ऐसा भी नहीं है कि आप
उठ के चले गए और आपने एग्जाम क्लियर कर लिया, या आप सिर्फ मॉक्स दे के चले गए एंड यू कैन बी कॉन्फिडेंट कि हम क्लियर कर जाएंगे, तो हमें प्रैक्टिस भी करनी होगी डिपेंडिंग अपॉन कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं पिछले कुछ सालों में. ओके बट अगर मैं बात करूं आरबीआई ग्रेड बी की, तो आरबीआई में काफी क्वेश्चन जो है लेंदी बनाया जाता है. ओके आरबीआई में जो एक प्रॉब्लम होती है कैंडिडेट्स को कि क्वेश्चन बहुत लेंदी होते हैं, तो अगर आपको सफिशियंट टाइम मिले तो आप शायद सॉल्व कर लो, बट लेंथ इतनी बड़ी होती है क्वेश्चन की. जैसे ये क्वेश्चन है रिवर्स सिलोजिज्म का, तो आरबीआई में ज्यादातर क्वेश्चन रिवर्स सिलोजिज्म के पूछे जाते हैं जो थोड़ा सा प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं एस्पिरेंट्स के लिए जनरली. तो इसमें क्या होता है, रिवर्स पैटर्न है, कंक्लूजन पहले गिवन होता है, स्टेटमेंट बाद में गिवन होती है. और इसमें भी वो क्या करते हैं, इसके नीचे भी वो ऑप्शंस आपको दे देंगे, क्वेश्चन की लेंथ और बढ़ा देते हैं. ऑप्शन में क्या देंगे, ऑप्शन ए वन एंड टू फॉलो, स्टेटमेंट वन एंड टू फॉलो, ऑप्शन बी स्टेटमेंट टू एंड थ्री फॉलो. तो इस तरीके से आपको क्या है, सारी स्टेटमेंट को चेक करना पड़ता है फिर. ओके ऑल्दो रिवर्स लॉजिज्म में एलिमिनेशन टेक्निक्स वर्क करती हैं, बट आरबीआई में वो ऑप्शंस भी ऐसे बनाते हैं कि आपका टाइम काफी इसमें लग जाता है. ओके बट नाबार्ड में ऐसा नहीं है कि बहुत कॉम्प्लेक्स पूछते हैं क्वेश्चन. तो ये एक डिफरेंस आप देख सकते हो बिटवीन द लेवल ऑफ डिफिकल्टी ऑफ नाबार्ड एंड आरबीआई. तो दोनों ही क्वांट रीजनिंग दोनों ही काफी आसान है एज कंपेयर टू आरबीआई. आरबीआई वाला लेवल बिल्कुल भी नहीं है. ठीक है तो एक ये चीज यहाँ पे क्लियर हो जाती है, बिकॉज आरबीआई का एग्जाम बहुत से एस्पिरेंट्स इसलिए क्लियर नहीं कर पाते, या बहुत से एस्पिरेंट्स आरबीआई का एग्जाम इसलिए भी नहीं देते कि उनका क्वांट रीजनिंग वीक होता है. तो अगर आपका क्वांट रीजनिंग वीक है तो आप उस पर वर्क कर सकते हो और डेफिनेटली नाबार्ड का एग्जाम आप लिख सकते हो. ठीक है बिकॉज यहाँ पे तो क्वांट रीजनिंग क्वालिफाइंग नेचर का ही है, आपको सिर्फ सेक्शनल कट ऑफ ही क्लियर करनी है. नाउ द नेक्स्ट एग्जामिनेशन विद विच आई वुड लाइक टू कंपेयर द नाबार्ड ग्रेड एग्जाम इज आईबीपीएस पीओ. तो जो प्रोबेशनरी ऑफिसर का एग्जाम होता है उससे मैं कंपेयर कर रहा हूँ, और उसके प्रीलिम्स लेवल से मैं कंपेयर कर रहा हूँ, बिकॉज आईबीपीएस पीओ में प्रीलिम्स होता है, मेंस होता है, और दोनों में ही क्वांट रीजनिंग पूछा जाता है. तो मैं यहाँ पे प्रीलिम्स से कंपेयर कर रहा हूँ. सबसे पहले मैंने क्या किया, मैंने क्वांट का, आई हैव टेकन द क्वेश्चन ऑफ क्वांट फ्रॉम द टॉपिक ऑफ पाइप्स एंड सिस्टम्स फ्रॉम बोथ द एग्जामिनेशन. तो नाबार्ड का क्वेश्चन देखेंगे अगर हम, तो यहाँ पे क्या है, दे आर सेइंग देयर आर टू पाइप्स व्हिच आर फिलिंग द टैंक एंड देयर इज वन पाइप व्हिच इज एम्प्टिंग द टैंक. उनका रेट भी गिवन है कुछ, फिल कर रहे हैं, तो कुछ एफिशियंसी और टाइम के बारे में इंफॉर्मेशन गिवन है. देन दे आर टेलिंग दैट दे आर ओपन टूगेदर. तो इस तरीके का क्वेश्चन है जो बहुत सिंपल क्वेश्चन नहीं है, मैं ऐसा नहीं बोलूंगा, इट इज अ वन लाइन क्वेश्चन. इसका सोल्यूशन कैलकुलेट करने में आपको डेढ़ से दो मिनट तो लग जाएगा, डेढ़ से दो मिनट आपको तब लगेगा वेन यू आर गुड एट इट. ओके बट इफ यू कंपेयर इट विद आईबीपीएस पीओ सिमिलर क्वेश्चन अगर मैंने यहाँ पे लिया है, तो यहाँ पे भी मुझे जो एक चीज, मेरी जो फाइंडिंग यहाँ पे निकली है, दैट द लेवल ऑफ आईबीपीएस पीओ ऑल्सो इज ऑलमोस्ट सिमिलर टू नाबार्ड ग्रेड एग्जाम. तो आईबीपीएस पीओ का जो प्रीलिम्स लेवल है उसका मैंने लेवल कंपेयर किया, तो क्वांट का लेवल मुझे ऑलमोस्ट सेम लग रहा है. तो दिस इज अ क्वेश्चन फ्रॉम आईबीपीएस पीओ जहां पे अगेन दो पाइप्स के बारे में गिवन है जो फिल कर रही है, एक पाइप जो है वो एम्प्टी कर रही है, और कुछ इन्फॉर्मेशन गिवन है, उसके अकॉर्डिंगली आपको कैलकुलेट करना है. तो मैं कंपेयर कैसे कर रहा हूँ, बेस्ड ऑन, देखो कंपैरिजन कैसे करते हैं, एक हम कंपैरिजन करते हैं बेस्ड ऑन डिफिकल्टी लेवल, एक कंपैरिजन होता है बेस्ड ऑन लेंथ ऑफ द क्वेश्चन की क्वेश्चन लेंथी है कितना लेंथी है, और एक होता है टाइप ऑफ क्वेश्चन की स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस हैं और दे आर आस्किंग डेटा सफिशियंसी टाइप क्वेश्चंस और दे आर आस्किंग क्वांटिटी बेस्ड क्वेश्चंस, कौन से टाइप के क्वेश्चंस ज्यादा पूछे जा रहे हैं. तो हर रिस्पेक्ट में जो मैंने फाइंड आउट किया, यहाँ पे मैंने आपको एक क्वेश्चन ही दिखाया बट मैंने पूरा एनालाइज किया है, तो व्हाट आई हैव फाइंड आउट कि आईबीपीएस पीओ का काफी पैटर्न भी मैच करता है और डिफिकल्टी और लेंथ ऑफ द क्वेश्चन भी काफी सिमिलर है एज कंपेयर टू नाबार्ड. तो आप आईबीपीएस पीओ प्रीलिम्स के क्वेश्चंस प्रैक्टिस कर सकते हो इफ यू डू नॉट गेट सफिशियंट क्वेश्चंस ऑफ नाबार्ड. अगर नाबार्ड स्पेसिफिक क्वेश्चंस आपको बहुत ज्यादा नहीं मिल पाते हैं तो आप आईबीपीएस पीओ के क्वेश्चंस भी प्रैक्टिस कर सकते हो, जो टॉपिक्स दोनों में कॉमन है, और काफी टॉपिक्स दोनों में कॉमन ही है. देन इफ आई कंपेयर वन क्वेश्चन ऑफ रीजनिंग फ्रॉम बोथ द एग्जामिनेशन, तो आई हैव टेकन द टॉपिक ऑफ इनइक्वालिटी. तो ये नाबार्ड का पास्ट ईयर क्वेश्चन है, ये दिस इज द क्वेश्चन ऑफ आईबीपीएस पीओ पास्ट ईयर. तो इनइक्वालिटी का भी मैंने कंपैरिजन किया, तो आई फाउंड ऑलमोस्ट सिमिलर पैटर्न क्वेश्चंस. तो जैसे कि आप देख सकते हो यहाँ पे दोनों क्वेश्चंस काफी सिमिलर हैं, दैट एक आपको एक्सप्रेशन गिवन है, यू हैव टू फिल दिस ब्लैंक सो दैट द टू एक्सप्रेशंस बिकम डेफिनेटली ट्रू,
ऐसे ही सिमिलरली इसमें भी क्या करना है हमको, ब्लैंक्स को फिल करना है. देर आर थ्री ब्लैंक्स, थ्री क्वेश्चन मार्क्स, इनको फिल करना है सो दैट द एक्सप्रेशन बिकम डेफिनेटली ट्रू. तो ये भी ऐसा क्वेश्चन है कि अब बिकॉज यहाँ पे ऑप्शन भी हैं कई सारे और आपको थोड़ा सा हिट एंड ट्रायल भी यहाँ पे लगाना पड़ सकता है, तो दिस अगेन माइट टेक डेढ़ से दो मिनट, तो ये भी आपका क्वेश्चन ले लेगा. बट अगेन बहुत मुश्किल क्वेश्चन नहीं है कि हमसे हो ही नहीं पाएगा या हमारा बहुत टाइम ये खा जाएगा, ऐसा भी नहीं है. ओके सो ये एक फाइंडिंग निकल के आई है कि अभी तक की नबार्ड का एग्जाम आरबीआई से इजी है बट आईबीपीएस पीओ के प्री लेवल से मैच करता है. ओके सो यू हैव गॉट टू इनसाइट्स टिल नाउ. द नेक्स्ट एग्जाम विच आई वॉन्ट टू कंपेयर इज एसएससी सीजीएल. एंड बिफोर दैट आईबीपीएस पीओ का जो मेन्स लेवल है वो थोड़ा सा और हाई हो जाता है. तो नबार्ड से अगर मैं कंपेयर करूं तो आईबीपीएस पीओ का मेन्स थोड़ा और हाई हो जाएगा, तो उसको हम स्किप भी कर सकते हैं, उसमें से आप थोड़ा बहुत प्रैक्टिस कर सकते हो इफ यू वांट, बिकॉज वी डोंट नो कि इस साल एग्जामिनर लेवल को हाई कर दे और ज्यादा, ऑल्दो ऐसा नहीं होना चाहिए बट थोड़ा बहुत आप हाई लेवल की भी प्रैक्टिस कर सकते हो टू बी ऑन द सेफर साइड इफ यू वांट. देन नेक्स्ट इज एसएससी सीजीएल एग्जाम. तो एसएससी सीजीएल से कंपेयर करते हैं. सबसे पहले आई हैव टेकन अ क्वेश्चन फ्रॉम क्वांट फ्रॉम द टॉपिक ऑफ बोर्ड्स एंड स्ट्रीम्स. ठीक है, तो बोर्ड्स एंड स्ट्रीम का मैंने क्वेश्चन लिया है. तो बोर्ड्स एंड स्ट्रीम्स का लाइक दिस क्वेश्चन ऑफ अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम रेशियो गिवन है आपको स्ट्रीम की स्पीड और रेशियो गिवन है आपको स्पीड ऑफ स्ट्रीम एंड स्पीड ऑफ बोट, और उसके अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पे स्पीड को कंपेयर करना है. इस तरीके का कुछ क्वेश्चन है. एंड इफ यू लुक एट द क्वेश्चन फ्रॉम आस्क्ड इन एसएससी सीजीएल एग्जाम, तो यहाँ पे भी क्वेश्चन काफी सिमिलर है. तो अगेन एसएससी सीजीएल का जो मेंस लेवल एग्जाम है, बिकॉज प्री तो काफी इजी होता है तो प्री का मैं लेवल रिकमेंड नहीं करूंगा, बट एसएससी सीजीएल का जो मेंस लेवल है वो क्वेश्चंस भी आप प्रैक्टिस कर सकते हो. दोस क्वेश्चंस कुड आल्सो बी प्रैक्टिस. ओके बिकॉज एसएससी सीजीएल में आपको कुछ क्वेश्चंस काफी इजी भी मिलेंगे, कुछ क्वेश्चंस थोड़े से अच्छे लेवल के भी आपको मिल जाएंगे. एंड सिमिलरली आई हैव टेकन वन क्वेश्चन फ्रॉम रीजनिंग. दिस इज फ्रॉम द टॉपिक ऑफ डेटा सफिशियंसी, और मुझे काफी सिमिलर लगा द टाइप ऑफ क्वेश्चन द पैटर्न ऑफ क्वेश्चन की सिंगल लाइन स्टेटमेंट है और उसके बाद यू हैव गिवन टू स्टेटमेंट, स्टेटमेंट वन स्टेटमेंट टू, और आपको बताना है विच स्टेटमेंट इज सफिशियंट टू आंसर द क्वेश्चन. तो काफी सिमिलर लेवल लगा मैंने. आई हैव एनालाइज्ड अदर क्वेश्चंस आल्सो, सिलोजिज्म क्वेश्चंस ऑफ सिलोजिज्म, क्वेश्चंस ऑफ पजल्स. ओके तो नबार्ड में जो पजल्स के क्वेश्चंस भी आते हैं वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड नहीं होते. दे विल गिव यू टू वेरिएबल्स और थ्री वेरिएबल्स मैक्सिमम, जनरली दो वेरिएबल्स पे बेस्ड पजल्स होती हैं. सीटिंग अरेंजमेंट के क्वेश्चंस भी जो होते हैं दे आर नॉट दैट कॉम्प्लेक्स. तो डुएबल है नबार्ड का पेपर इफ यू कंपेयर इट विद एग्जाम लाइक आरबीआई ग्रेड बी, तो डेफिनेटली डुएबल है. और अगर मैं क्वांट की भी बात करूं तो जो डीआई भी आता है नबार्ड में, इट इज आल्सो नॉट वेरी डिफिकल्ट बिकॉज एक या दो ग्राफ्स होते हैं, एक या दो टेबल्स होती हैं, उस पर बेस्ड क्वेश्चंस होते हैं और जो हम कर पाते हैं, ऐसा नहीं होता है. ओके सो ऑल इन ऑल दिस इज रिगार्डिंग द डिफिकल्टी लेवल ऑफ द एग्जाम. तो एग्जाम का डिफिकल्टी लेवल जब हमको पता चल गया है तो हम उस तरीके से अपनी तैयारी को भी आगे लेकर चल सकते हैं, बिकॉज नाउ वी नो दैट व्हाट इज माय करंट लेवल एंड व्हाट इज द लेवल दे आर एक्सपेक्टिंग. तो अगर कुछ गैप है तो आप उस गैप को फिल कर सकते हो थ्रू प्रैक्टिस, और आपको पता भी है कि आपको अब कौन से लेवल के क्वेश्चन प्रैक्टिस करने हैं, बिकॉज यहां से आपको काफी पिक्चर क्लियर हो गई होगी. बिकॉज एसएससी सीजीएल आईबीपीएस पीओ आरबीआई ग्रेडी इनके क्वेश्चन आपको इजिली अवेलेबल हो जाएंगे ऑन द इंटरनेट, यू कैन प्रैक्टिस अकॉर्डिंगली ऑल्सो. तो आई होप गाइज दिस वीडियो मस्ट हैव एडिड सम वैल्यू, और ये आपको आपकी प्रिपरेशन में हेल्प भी करेगा, बिकॉज स्ट्रेटेजाइज करना बहुत इंपॉर्टेंट है. एंड स्पेशली मॉक्स आपको काफी लिखने होंगे, बिकॉज जैसे मैंने बताया सेक्शनल टाइमिंग नहीं है, कॉम्पोजिट टाइम मिलता है, तो आपको पता होना चाहिए कि अब मेरा 50% क्वांट हो गया है, आई शुड मूव टू द नेक्स्ट सेक्शन. नाउ माई 50% रीजनिंग इज कम्प्लीट, आई कैन मूव टू द नेक्स्ट सेक्शन, बिकॉज सेक्शनल कट ऑफ जो जाती है वो अराउंड 5 के करीब जाती है आउट ऑफ 20. तो 5 क्वेश्चन तो मिनिमम तो करने ही है, और टू बी ऑन द सेफर साइड आप कम से कम 10 क्वेश्चन करने हैं आपको. ओके एक्यूरेसी भी आपकी अच्छी होनी चाहिए, तो आपको टारगेट तो 10 मार्क्स का करना है क्वांट में भी रीजनिंग में भी आउट ऑफ 20 एटलीस्ट. ठीक है, सो आई होप दैट्स इट फ्रॉम माय साइड. इफ यू हैव एनी अदर क्वेरी, और अगर आप चाहते हो मैं किसी और टॉपिक पर वीडियो बनाऊं, सो आई विल बी मोर देन हैप्पी. प्लीज टेल मी इन द कमेंट सेक्शन एंड डू गिव योर फीडबैक रिगार्डिंग दिस वीडियो. एंड इफ यू हैव एनी अदर क्वेरी यू कैन ऑलवेज कॉल टू आवर काउंसलर ऑन आवर हेल्पलाइन नंबर विच इज 9999466225. The counselor will answer all your queries. So thank you guys, all the very best, prepare hard and Jai Hind.